हेलो एंड फ्रेंड्स, वेलकम टू मोहित बामल चैनल। तो भाई कई दिनों बाद हमारी वीडियो आ रही है और ये आज भी कुछ ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन है पता है कोई खास वीडियो मैं बनाता ही नहीं हूँ आपको, तो क्या बार इसके बारे में बताना। तो एक मिनट पे जरा स्टॉप। तो भाई ये हमारी आज प्लेटिना वाली बात है। तो भाई जिनके पास प्लेटिना बाइक है उन्हीं को ज़्यादा इस बारे में पता हुआ और इस बात को रिलेट कर पा रहे होंगे मेरी वाली को, जो मैं बता रहा हूँ कि इसमें पीछे किट किट की आवाज़ नहीं आती, टिक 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 की सीट के पीछे से आवाज़ आती है। इसमें से वो कई बार पत्ती होती है ना इसकी सीट के ऊपर नीचे निकलने वाली, वो उसका रबड़ निकल जाता है लूज होकर, तो इसी कारण वह आवाज़ आती है इसके पीछे से बनती है टिक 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 की। जब अकेले बंदा बैठ कर जा रहा हो आगे से और पीछे कोई नहीं हो तो तभी वह आवाज़ आती है इसके पीछे से टिक टिक की। तो भाई आज ये यही प्रॉब्लम है और कईयों को भाई पता नहीं होती इस प्रॉब्लम की, और वो पीछे कन्फ्यूज रहते हैं कि भाई गाड़ी में कुछ हो गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ होता। और तो भैया ये भैया जिसको एक फिक्स करने का जुगाड़ बता देता हूँ, देसी सा आप घर पर ही कर सकते हो। तो भी वही कलर है, बाद में बनाता हूँ एक और वीडियो, रुको एक मिनट। तो भाई हमने अब इसका सीट कवर ही निकाल दिया, तो इसके वही प्रॉब्लम थी जो टीटी की आवाज़ आ रही इसकी, ये रही इसी की आवाज़ आती है और इसको सोल्व भी कर लेना चाहिए। तो भाई कुछ से ज़्यादा ही वीडियो नहीं बना रहा था आज। एक मिनट भाई, यही थी दिक्कत इसमें, बाइक में आती है भाई प्लेटिना बाइक जितनी उन सभी में। एक मिनट भाई, लग जा, सीट लग गई, अकेला था वो तो इसी जल्दी से दिखा दी वो भाई ऐसी दिक्कत नहीं आती। वो पत्ती का जो होता है ना इसका रबड़, जैसे इसका रबड़ गुम हो चुका है तो उसका भी हो गया था मेरा। और भाई शहर में तो हमारा जाना नहीं है, और ये चलती है हमारी खेत में ही, और खेती के लिए स्पेशल है, अपना काम कुछ ज़्यादा नहीं बाइक के साथ है। तो भाई इसीलिए इसका ध्यान भी कम रखा जाता है, और इसके लोहे भी इसीलिए नहीं है, खेत में काम नहीं देते हैं लोहे, इसके टूट करने का डर रहता है। तो भाई सब यही बात थी इसकी, अपनी चलती है खेत में, जिसको पता नहीं उसको बता रहा हूँ। और प्लेटिना में ये दिक्कत ज़रूर आती है एक बार ना एक बार। तो भाई अब इसकी सर्विस भी होगी थोड़े दिनों में, उसकी वीडियो डाल दी जाएगी, जब होगी तब होगी, सब देखेंगे। तो भाई अभी तक वीडियो देखने के लिए आपका थैंक्स। और अगर अभी तक आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हो तो बन जाओ यार, बाकी नहीं बनना मत बनो, कोई दिक्कत नहीं है, आपकी मर्जी। अगर वीडियो पसंद आए तो भाई बता देना कमेंट सेक्शन में, उसमें कमेंट कोई करता नहीं आजकल, पहले होते थे। तो भाई यही है, आपकी जैसी सोच है, सब्सक्राइब करना चाहते सब्सक्राइब कर दियो, कमेंट करना चाहते कमेंट कर दियो, डिसलाइक करना चाहते डिसलाइक कर दियो, आपकी मर्जी है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।